तो डेली डेली तो आप समझाने की ज़रूरत ना पड़े, लेकिन हम समझाते रहेंगे, बोलते रहेंगे ज़रूर। और देखिए आपको बता देते हैं एक चीज़ और, कि ये तो आप इस रूम में सिर्फ टेस्ट देते हैं, ठीक है। एरर कंट्रोल करना और स्पीड बढ़ाना भी है कुछ लोग को, समझें। जैसे जिनका स्पीड नहीं है तो उनको तो स्पीड बढ़ाना पड़ेगा ना जी। तो स्पीड बढ़ाने के लिए क्या किया जाए, स्पीड बढ़ाने के लिए एक टारगेट लीजिए, ठीक है। जैसे 1400 मीटर या 1500 की स्ट्रोक, ठीक है। 1500 की स्ट्रोक को आप 10 मिनट में मारने की पूरी कोशिश कीजिए। 1 मिनट 1 बरते में अच्छा नहीं जा सकता है, किन्हीं का भी हो सकता है कि बढ़िया नहीं जाएगा, हो सकता है 50 गलती हो जाए, हो सकता है 40 गलती हो जाए, या फिर बढ़िया ही चल जाए, लेकिन कोशिश करना है 1 मरते में पूरा मीटर कंप्लीट करने का। जब आप उतना दूरी तक 1 मरते पहुँचेंगे ना, तो आपको एक आभास होगा कि नहीं हम यहाँ तक पहुँच सकते हैं एफर्ट लगा के। मतलब दिन में 4-5 बार लगाना आपको, ठीक है, अलग अलग कंटेंट पे, 1 मीटर पर 2-2 बार, 3-3 बार, ठीक है। इस तरह जब आप लगाएंगे ना, तो आपके अंदर से वो क्या हो जाएगा, उतना दूरी तय करने का कैपेसिटी जनरेट हो जाएगा। और उतना ही मेहनत करना है एरर कंट्रोल करने का भी, चूँकि आपके पास समय क्या है, बहुत कम है। और उतने समय में कॉन्फिडेंस लाना है, क्योंकि कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगा इस टाइपिंग में, ठीक है। कॉन्फिडेंस और मन में स्थिर रहना, हड़बड़ाना नहीं, ठीक ना। जैसे होता है ना कि स्टार्ट होते ही हड़बड़ा जाना, तो वो चीज़ नहीं होना है। शुरुआत में जब हम स्टार्ट बोलते हैं तो इससे कोई मतलब नहीं होता है। आप 10 सेकंड रुक जाइए तो हम क्या करेंगे, आपके थोड़ा क्लिक कर देंगे, टाइम तो अपने अपने चल रहा है, हमको क्या मतलब उसे, कोई मतलब तो है नहीं, ठीक है। टाइमर तो चल रहा है, हम आप अपने आप को कंट्रोल करने के लिए 10 सेकंड लीजिए, और 10 सेकंड में फिर 10 मिनट तक अच्छा से कीजिए, समझें। और जब बीच में एरर ज़्यादा हो ना, आपके लिए खास करके बात है, और उनके लिए जिनका एरर ज़्यादा हो जाता है, ठीक है, तो थोड़ा सा स्थिर हो जाइए। 10 सेकंड में बहुत ज़्यादा नहीं बिगड़ जाएगा कुछ, समझे ना। और अब फिर करेंगे तो बेहतरीन परफॉर्मेंस रहेगा। क्या है, शुरू करें क्या? पहले बताएं ना कैसे करना है। 1.5 मिनट का हम लोग को टाइमिंग में अपने आप को उस रूप में ढालना है। और इस बार टारगेट देते हैं कि सबका, किन्हीं का भी हाफ मिस्टेक और फुल मिस्टेक मिलाकर 14 गलती से ऊपर नहीं जाना चाहिए, ठीक ना, एकदम 14 गलती, ठीक है जी, एकदम टारगेट है। मतलब 1-1.5 मिनट जो है ना, 1 मिनट उसमें ABCD लिखना है, ठीक है। ABCD स्पेस चेक करना है। देखिए क्या क्या चेक करना है, बहुत सारा स्पेस में ना, साइड में स्पेस मारिएगा ना तो स्पेस बैठा हुआ रहता है। कोई कोई कीबोर्ड यहाँ पर भी ऐसा हुआ मिला होगा, ठीक है। शिफ्ट यूज़ कीजिएगा, शिफ्ट साइड में ना फंसेगा तो बीच में प्रेस करने का प्रयास कीजिएगा, ठीक ना, समझ गए। ये सब चेक करना है। और 2-4 कन्फ्यूज़न जो है वो यूट्यूब वाला सब कमेंट वाला लिखते रहता है कि वर्ड हाईलाइटेड रहेगा कि नहीं रहेगा। तो पहले कॉमन बात बताते हैं, वो ना कभी उसके बारे में हाँ बोला है और ना नहीं बोला है, तो हम लोग नहीं मान के चलेंगे कि वर्ड हाईलाइटेड नहीं रहेगा, ठीक है। तो वर्ड हाईलाइटेड नहीं रहेगा, ऑटो स्क्रॉल नहीं रहेगा, ठीक है। ये सब चीज़ क्या है, कॉमन चीज़ है। और ना, और ये बैक स्पेस भी है नहीं, तो हम लोग और रहने के बाद भी अब हाथ नहीं जाता है जी, नहीं जाता ना। तो चलिए स्टार्ट। स्पेस शिफ्ट सब चीज़ 1.5 मिनट के अंदर यूज़ कर लेना है, ठीक ना। कोई कंफ्यूजन ही नहीं रहना चाहिए किन्हीं को कि हाँ हम ये चीज़ चेक कर लेते तो हमको दिक्कत नहीं होता। हम लोग क्लासरूम में वो तमाम, ऐसा नहीं कि आप लोग के भी मन में कोई क्वेश्चन है तो वो भी पूछ लिया कीजिएगा। कॉमा, फुल स्टॉप, शिफ्ट बढ़िया से चेक कीजिएगा, ठीक ना, शिफ्ट बढ़िया से चेक कीजिएगा। देखिए साइड में फंसता है, ठीक है, ये सब चीज़ ध्यान देते हुए। चलिए अब रुक जाइए, हालांकि आप लोग को हम ज़्यादा समय भी बचा लिए, कोई बात नहीं, ठीक है, थोड़ा थोड़ा ज़्यादा समय देंगे धीरे धीरे। अब आप लोग के पास अभी 30 सेकंड बचा हुआ, कोई बात नहीं, कीजिए बाद में फिर बदल लीजिएगा अगला टेस्ट में। हाँ, मैटर नंबर 1, मात्र आप लोग के पास 30 सेकंड समय, अपने आप को अब एकदम आराम कर लीजिए, ठीक है। हम कुछ बोलते रहे मत सुनिए, ठीक है। हाँ, कोई कुछ बोलते रहे नहीं, अब रुके रहिए एकदम 20 सेकंड 30 सेकंड एकदम रुक जाइए आराम से। मेडिटेशन टाइप का नहीं होता, शांत कर लेना अपने आप को, ठीक है, उस तरह से कर लेना है। देन उसके बाद जब हम यहाँ बोलेंगे स्टार्ट, तब स्टार्ट होना है। उधर देखिए, हमको मत देखिए। चलिए 5 4 3 2 1 स्टार्ट।
चलिए कितना गया स्पीड? 32 का और एरर 1 का। अच्छा वहाँ पर मतलब आप समझाए हाँ। और यहाँ पे ना ओवर में आपका 6 एरर, बहुत बढ़िया, अच्छा है इसमें, ठीक है नहीं कि क्या बात बढ़िया, हाँ सही है। बहुत हाँ अच्छा जी, है, बहुत अच्छा। 9 एरर 27 का, बहुत बढ़िया। इस तरह से आप अति मत कीजिएगा, मेहनत कम मत कीजिएगा, एक दिन भी नहीं कम, ठीक ना? पूरा जितना मेंटेन करके चलिए, ठीक ना? जीरो से ये स्टूडेंट यहाँ से जीरो से बेचारा शुरू किया था ASDF सीखना, 10 दिन हुआ है, 27 का स्पीड है, और कितना है जी एरर है? 9 एरर। मतलब ऐसा बहुत अच्छा इम्प्रूवमेंट है, बहुत ज़्यादा, ठीक ना? आपका भी बहुत अच्छा है, कंटेंट टाइप भी बहुत अच्छा। हम जखने लाइन में देखिए ना, उसी समय हम देख लिए थे, हमको दोनों एक स्पीड से दोनों चल रहे थे, लेकिन ये फिर आके ये अपना एरर को अपना कंट्रोल की, स्लो गया और आप अपना मारते रहे थे वहाँ पे। यहाँ पर मेरे देखने के कारण यहाँ पर ही मिस्टेक की थी। कहाँ के डबल एस पहले शुरू में, यहाँ पर मेरे यहाँ खड़ा होने के कारण ही की थी यहाँ पे मिस्टेक। हम उस समय यहीं थे, हम सब देख रहे थे पीछे से कि कौन क्या कर रहा है। ठीक है, आपका स्पीड ठीक है, आपका एरर अधिक है, समझे ना? अब अपना एरर को 17 एरर है, हालांकि इसमें से कुछ एरर हाफ एरर है, लेकिन कुछ एरर फुल एरर। लेकिन अभी तक हम लोग क्या करेंगे कि फुल एरर ही मान के चलेंगे, समझे ना? क्योंकि जो टारगेट आपको दिए थे, क्या चीज़ का टारगेट दिए थे कि हाफ और फुल मिलाकर 14 तक ले जाना है। कितना किया आपका? 10 किया, 10 एरर आपका हाफ एरर, लेकिन उसको कंट्रोल कीजिए ना। आपका कितना किया जी? हाँ, कोई संडे यहाँ नहीं होता है, यहाँ डेली टाइपिंग होता है, डेली टेस्ट होता है आपका जी। अच्छा आपका नहीं, आप पे एक डिमेरिट है कि हमेशा आप हटा देते हैं। आप भूल कैसे जाते हैं पूरा कि कंटेंट देखना है? आप अपना जब देखेंगे नहीं और आप देखिएगा नहीं अपना गलती, तो कैसे कीजिएगा ठीक? अब देखिए इनका, देखिए यहाँ पे देखिए, ये तो लाइन मिस्टेक किया ना, यहाँ पे देखिए, तो फिर भी ये रखे हुए नीचे वाला कंटेंट देखिए आप यहाँ पे। सर 17 हाफ एरर था, बाकी नीचे में गलती है सर। हाँ लेकिन एरर है, मतलब मैं ये नहीं बोल रहा हूँ, पूरा काउंट कीजिए, एक एक करके। 17 है, आप थोड़ा सा मतलब फोकस कीजिए, ठीक ना? माइंड ये जब अगर माइंड कंट्रोल में रहेगा ना, वो अच्छा हो जाएगा। बढ़िया ना है कुछ। आपका जी कितना किया स्टोर? अच्छा आप, हाँ बैठिए ना, रूम में है ना, तब तक बैठिए, कोई तो फिर बुला लेंगे। चलिए आप शुरू किया जाए अगला टेस्ट। पिछले दिन वाला ले लीजिए ना, कोई देख लीजिए ना, कोई ऐसा मैटर कोई भी ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। पिछले दिन वाला नहीं, द्रौपदी मुर्मू नहीं, बहुत ज़्यादा टफ है जी, वो फ्रस्ट्रेट कर देगा लोग को ना। इतना नंबर है, इतना, और नाम जो है ना थोड़ा सा मतलब कॉम्प्लिकेटेड है, ठीक है? तो मुर्मू ऐसे करते रह जाता है लोग पार। इसी का तीसरा लगवाएं सर, कितना का? सब कर लिया, दिन में दो बार कर लेता सब। 27 लगाइए ना, 27 लगाइए, दूसरा लगाइए। क्या है उसमें मैटर? अच्छा हाँ लगाइए, ठीक है। इसमें कोई एक खास वर्ड से शुरू नहीं हो, ट्रैवल वाला है ना, तो बहुत कम यूज़ होता है इसे वर्ड। 27 तारीख का दूसरा मैटर लगाइए। ठीक है, यहाँ डेस्कटॉप पे क्लिक कीजिएगा ना, तो 27 तारीख मिलेगा, यहाँ पे दूसरा मिलेगा, यहाँ से ओके करने का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है? तो डायरेक्ट आप शुरू किया जाए कि आपको फिर से उस समय दें? डायरेक्ट शुरू किया जाए, एक बार अटैक डायरेक्ट करेंगे, ठीक है? हाँ सब चीज़ कीबोर्ड चेंज करवा देंगे। अब की बार क्या सोचे हैं ना कि एक दिन, किस दिन डालेंगे नहीं बताएंगे आप लोग को, लेकिन 1 नंबर टेस्ट सब में, मतलब हर, जैसे उसमें 1 नंबर में मान लिया कोई एक टॉपिक है एजुकेशन पे, तो इन पे ये रहेगा करप्शन पे दूसरा नंबर में, फिर तीसरा पे रहेगा कोई पॉलिटिकल वाला पे, ठीक है? ऐसे सबका अलग अलग, ताकि मतलब क्या हो, मतलब मेजर ना कर सके कि हम, अच्छा अपना अपना रहे, जो है मेरा अपना खुद का है, ठीक है? दूसरे से कंपेयर ना कर सके कोई स्टूडेंट। नहीं मतलब अभी हम आजकल हम बोल रहे हैं, मतलब परसों तक, सोमवार तक मैक्सिमम। मतलब हम क्या बोले, एक टेस्ट में, हम थोड़े ना बोले कि हम तीनों टेस्ट में, हम बोले किसी एक टेस्ट में, टेस्ट नंबर 3 है तो सब में सब मैटर अलग रहेगा। चलिए शुरू किया जाए। तो बताए थे ना कि स्टार्ट बोलते ही हड़बड़ाना नहीं है। चलिए स्टार्ट।